तो मित्रों 15 मिनट बाद फिर कालू जब सो के उठा तो हमारे साथ फिर थोड़ा सा खेलने के मूड में आ गया। मैंने इसके पास कान के पास उंगली की थी, चाटने लगा उंगलियां मेरी, और फिर अंदाज ये देख रहे हैं कि खेलना शुरू कर दिया है। तो हम भी थोड़ा सा इसके साथ खेले और सचमुच ये दिल को मतलब छू जाने वाला ये पल था मेरे लिए। और देखा किस तरह इसकी पीठ पर थपथपाया, जैसे मैं छोटे बच्चों को भी आप थपथपाते होंगे तो ऐसे साउंड निकालते हैं वो ऊँ करके। और तो ये मैंने आपको कुछ पपीज़ की एक्टिविटीज़ मैंने दिखाई जो सोते समय ये अक्सर करते हैं। और ये बहुत ही छोटा पपीज़ है, लगभग 8 दिन का पपी है ये कालू हमारा, या हमने इसका निकनेम कालू रखा है क्योंकि ब्लैक है। जब ये 8 दिन का था तब मैंने इसको शूट किया था। तो आप ये देख रहे हैं किस तरीके से मस्त, आवाज़ भी नहीं करता, शोर भी मस्त खेल रहा है। उसको मालूम है कि कोई मुझे खिला रहा है। अभी थोड़ी देर बाद उसको फिर दूध पिलाया और इसके बाद फिर ले गए इसके भाई बहनों के साथ में, फिर इसको छोड़ दिया। मैंने सोचा इसकी माँ आएगी क्योंकि अब इसको माँ का प्यार, भाई बहनों का भी प्यार उसको मिलना बहुत ज़रूरी है। अभी तक ही हमारे साथ अकेला था। और फिर कालू यहाँ पर मस्त सो रहा है आराम से अपने भाई बहनों के साथ में, क्योंकि इसे अपने एहसास हो गया कि मैं अब अपनी उस जगह पे आ गया हूँ जहाँ पर मैं अपने परिवार के साथ में हूँ, जहाँ पर मेरे सभी भाई बहन और माँ आती है, उसे एहसास हो गया है। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? और कृपया अभी तक टूरिस्ट इंडिया चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। और मैं अपने डेली व्लॉग में आप लोगों को अपने व्लॉग के साथ साथ में इन पपीज़ को ज़रूर दिखाऊंगा, क्योंकि ये मेरे डेली लाइफ का एक अहम हिस्सा बन चुके हैं। तो अपने जब भी मैं अपने वर्क से फ्री होता हूँ तो इनके पास ही जाके खड़ा होता हूँ और जहाँ से फिर वीडियोस बनाता हूँ, और ख़ासकर इनके भूख पर ज़रूर ध्यान देता हूँ ताकि इनको भूख लगी या नहीं लगी है। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, शिवरात्रि, सदा खुश रहें, मुस्कुराते रहें, बार बार टूरिस्ट इंडिया चैनल पर आते रहें।